हाय, नमस्ते, वेलकम टू यम्मी किचन। आज यम्मी किचन में इस ठंडा मौसम के लिए एक हर्बल टी बना रही हूँ। बच्चों को खांसी या बुखार होने पर और जुकाम का इलाज भी कर सकते हैं। सिर्फ बच्चों को नहीं, सबको फायदेमंद है। मैं यहाँ 2 प्रकार के हर्बल टी बना के दिखा रही हूँ। इस सर्दी मौसम में इसका सेवन काफी लाभदायक है। मैं यहाँ 1 कप मात्रा में गोटा धनिया ले रही हूँ। इसके साथ 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच सौंफ, आधा चम्मच हल्दी, 10 से 12 लौंग और 6 से 7 पिपली ले रही हूँ। पिपली एक जड़ी बूटी है और सारे आयुर्वेदिक शॉप्स में पिपली मिल जाता है। इधर 1 कप गोटा धनिया, इसको भूनने की जरूरत नहीं है। इधर 1 चम्मच अजवाइन, 1 चम्मच काली मिर्च, 1 चम्मच सौंफ और आधा चम्मच हल्दी ले रही हूँ। 10 से 12 लौंग ले रही हूँ। 6 से 7 पिपली, पिपली को लॉन्ग पेपर भी कह सकते हैं। खांसी और बुखार में पिपली का औषधीय गुण लाभदायक है। बच्चों को खांसी या बुखार, सर्दी जुकाम, गला बैठने से इससे इलाज कर सकते हैं। श्वास संबंधी बीमारी में पिपली का सेवन लाभदायक है। मैं यहाँ एक मिक्सी जार ले रही हूँ। उसमें गोटा धनिया, अजवाइन, काली मिर्च, सौंफ, हल्दी, लौंग, पिपली, ये सारे सामग्रियों को पाउडर बनाना है। ऐसे पाउडर रेडी हो गया है। अब ये हर्बल टी बनाने के लिए रेडी है। मैं यहाँ 2 प्रकार के हर्बल टी बना रही हूँ। अब स्टव ऑन करके एक बर्तन में 1 कप पानी डाल रही हूँ। इसमें बनाया हुआ पाउडर आधा चम्मच से भी कम डालना है। पानी का क्वांटिटी के अनुसार पाउडर ऐड करेंगे। पाउडर ऐड करने के बाद थोड़ा सा गुड़ डालना है। 2 मिनट इसको अच्छे से उबालने देंगे। सारे सामग्रियों का रस अच्छे से बॉईल होना चाहिए। अब फ्लेम ऑफ करेंगे और इसको फिल्टर करके सर्व कर सकते हैं। ये रेडी हो गया है। इसको दिन में 2 से 3 बार पीने से सर्दी जुकाम के लिए आराम मिलेगा। बच्चों को पिलाने के लिए दूध के साथ बना के दिखा रही हूँ। अब स्टव ऑन करके बर्तन में 1 कप दूध डालेंगे और इसमें बनाया हुआ हर्बल टी पाउडर डालेंगे। पाउडर डालने के बाद 2 मिनट अच्छे से मिक्स करना है। 2 मिनट अच्छे से बॉईल होने के बाद फ्लेम ऑफ करना है। इसमें फ्लेम ऑफ करने के बाद
गुड़ क्रश करके डालना है। पहले ही गुड़ डालने से दूध फट जाता है, इसीलिए फ्लेम ऑफ करने के बाद, नहीं तो लास्ट में डाल के अच्छे से मिक्स करके इसको फिल्टर करके बच्चों को पिला सकते हैं। घर पर ही ऐसे बनाने से बहुत सारे अलग अलग परेशानियां दूर हो सकता है और बच्चों को बहुत ही आसान से पिला सकते हैं। इसको आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए। स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। थैंक यू फॉर वॉचिंग।